हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन में MI में लुक कैसे दे सकते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना होगा। इसमें जाने के बाद यहाँ पर सर्च करना होगा iOS लॉन्चर। यहाँ पर जो iOS लॉन्चर आप सर्च कीजिए। थोड़ी आगे जाकर यहाँ पर ये वाला iOS लॉन्चर आपको मिलेगा। ये आप इंस्टॉल कर दीजिए। थोड़ी देर वेट कीजिए, ये हो जाएगा थोड़ी देर में। तो दोस्तों, ये हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा MI 9 आइकन पैक्स। यहाँ पर ये वाला आप डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों, ये भी थोड़ी देर में हो जाएगा। दोस्तों, आपको ये वाला आइकन पैक डाउनलोड करना होगा। दोस्तों, ये भी हो चुका है। उसके बाद आप iOS लॉन्चर को ओपन कर लीजिए। ओपन कर लेने के बाद आपको कुछ इस तरह इंटरफेस यहाँ पर दिखेगा। फिर आप iOS लॉन्चर की होम सेटिंग में जाए और यहाँ पर iOS पैक में MI 9 कर दीजिए। ऐप लिया वो भी चुका है। तो आप ये देख सकते हैं, ये पूरी तरह MI 9 में हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।